हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आज देखो 3 मार्च है और आज अगेन काफ़ी तेज़ बारिश स्टार्ट हो गई है। और देखो दोस्तों, जो ये सामने वाले पहाड़ है हमारे घर के, यहाँ स्नोफॉल भी स्टार्ट हो गया है। जहाँ आपको वाइट वाइट कलर की फॉग दिखाई दे रही है, इस सारी जगह स्नोफॉल हो रहा है। और यहाँ देखो बारिश ना पहले से ज़्यादा और तेज़ हो गई है। और तो गेस करके बताना गाइस, आज हमें स्नोफॉल होगा या नहीं।